तो कुछ इस प्रकार के साउंड इफेक्ट डाउनलोड करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, तो सिंपली आप पहले साउंड इफेक्ट को सुन लो। कुछ इस प्रकार का है, ये आप लोग सुन ही सकते हो। ये तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, सिंपली आपको चले जाना है आपके मोबाइल में, गूगल में, अपने मोबाइल के गूगल में चले जाना। फिर यहाँ पे सर्च करना है माई इंस्टेंट। ये माई इंस्टेंट सर्च करके ये फर्स्ट वाली लिंक मिलेगी, माई इंस्टेंट पे चले जाना है। माई इंस्टेंट पे जाकर यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, ये कुछ इस प्रकार की जो साउंड इफेक्ट है, ये देख सकते हो। ये कुछ इस प्रकार का, मैं आप लोग को थोड़ा तेज करके सुनाता हूँ। ये कुछ इस प्रकार का है, ये कुछ इस प्रकार का है। तो सिंपली आपको क्या करना है, अगर आपको ये डाउनलोड करना है, जैसे जैसे आपको ये कैसे आप लोग को ये वाला ही डाउनलोड करना है, तो आपको ये इसके नीचे ये इस पर क्लिक कर देना है। फिर आपको ये आप लोग यहाँ से सुन भी सकते हो, यहाँ से आप लोग डाउनलोड MP3 पे आप लोग क्लिक कर सकते हो। जैसे मैंने डाउनलोड MP3 पे क्लिक किया तो ये मेरा डाउनलोड जो है वो हो चुका है। ये आप लोग देख ही सकते हो, ये मेरा जो है ऑटोमेटिक डाउनलोड हो चुका है। आप लोग और ये वाला जो ऐप है इसको इंस्टॉल भी कर सकते हो। इंस्टॉल वाले पे डाल दोगे, इंस्टॉल ऐप पे क्लिक कर दोगे तो इंस्टॉल, तो ये ऑटोमेटिक इंस्टॉल हो जाएगा। और सिंपली आपको ये वाला जो वेबसाइट अगर ढूंढने में आपको दिक्कत जा रही हो, तो आप लोगों को क्या करना है, प्ले स्टोर में चले जाना है और फिर यहाँ पर सर्च करना है साउंड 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 इफेक्ट करके कुछ सर्च करना है। तो आप लोग को ये कुछ इस प्रकार का इंटरफेस मिलेगा साउंड बटन वाला, तो इस पे आपको क्लिक कर देना है और यहाँ से ओपन आ जाना है। मतलब आप लोगों को डाउनलोड में नहीं है तो डाउनलोड करना है, नहीं तो यहाँ से ओपन आ जाना है। सिंपली ये देख सकते हो, ये कुछ इस प्रकार की आवाज़ मुझे इस प्रकार की, ये कुछ इस प्रकार की। तो सिंपली जैसे मेरे को ये वाली मेरे को जैसे पसंद है तो मैं इस पर क्लिक कर दूंगा और ये वाली मैं क्लिक कर दूंगा ये यहाँ नीचे, और यहाँ से डाउनलोड MP3 वाले पे क्लिक कर दूंगा तो ये मेरा जो है इंस्टेंट डाउनलोड हो जाएगा। और सिंपली आपको जैसे अगर ये वाली इफेक्ट जो साउंड इफेक्ट यहाँ से अच्छी नहीं लग रही तो यहाँ से सर्च कर लेना। जैसे आपको कुछ भी सर्च करना हो, जैसे मैं यहाँ से सर्च कर रहा हूँ फनी, तो यहाँ पे फनी वाले इफेक्ट आ जाएंगे। तो हम लोग ये देख ही सकते हो, कुछ इस प्रकार का। देख ही सकते हो कुछ इस प्रकार का इंटरनेट काट चुका है। तो सिंपली अगर ये वाली वीडियो आपको कैसी लगी हो, अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर करना मत भूलना।